اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربي زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق العظيم it is my pleasure to share some knowledge of the subject known as business math manager tahit الحمدللہ بیٹا آج ہمارا لاسٹ لیکچر ہے آج ہماری الحمدللہ بک کمپلیٹ ہونے والی ہے ٹھیک ہے جی میٹرکس ہم ڈسکس کر رہے ہیں چیپٹر نمبر 10 ہے عبداللہ صاحب کی بک میں سے آج لاسٹ کوشچن ہے جی بیٹا لینتھی اس کے پارٹس ہیں جو میں آج ڈسکس کروں گا وہ 10.30 ہے اس میں سے ایک کوشچن کروں گا اس کا اے سے لے کر جی تک ہیں ٹھیک ہے سارے کوشچن سیم ہیں ایک کوشچن کر لوں گا سارے ویسے ہی ہے لاسٹ لیکچر میرا اسی طرح جو آپ کے سامنے کیا نا 10.8 سے 10.28 اور 10.29 وہ سیم پیٹرن پہ کوشچن ہے کون سا 10.30 کلیئر وہ بھی دیکھ لیں یہ بھی دیکھ لیں اور آپ کو یہ سارا کنسیپٹ کلیئر ہو جائے گا اوکے جی اور پھر آگے نیکسٹ کوشچن کی طرف موو کریں گے ہم لیں جی لیٹس سٹارٹ پہلا جی میرے پاس کوشچن ہے جو امپورٹنٹ کوشچن ہے اور جو پورے لیکچر کے اندر اس طرح کوشچن نہیں آیا چیپٹرس کے اندر تو ہم وہ چیپٹر میں یہ کوشچن کو ڈسکس کر لیتے ہیں 10.30 عبداللہ صاحب کی بک ہے یہاں لکھا سالو دا فالوئنگ دا ایکویشن ود ہیلپ آف دا میٹرکس میٹرکس کے طریقے تھے ہم نے اس کو سالو کرنا اور اس کو کلیئر کرنا ہے ہم نے کیا لکھا 3/2x + 3/4 کوشچن ہے 3/2x + y 3/4 اور یہ بن جاتا ہے کوشچن بنتا ہے 10.30 ٹھیک ہے جی یہ کوشچن ہے جی اوکے جی اب ٹھیک ہے اب نیکسٹ ہے جی x - 2y n2 اس طرح کوشچن آپ نے نہیں میں نے کروایا آپ کو لے کی کوشچن اس طرح کا آیا تو ہم ڈسکس کر لیتے اس کوشچن کو میٹرکس فارم میں ہم نے لکھا تھا تو پہلے ہم نے دیا تھا کنورٹ ان میٹرک فارم مگر اس میں آپ نے کنورٹ میٹرکس میں سے نہیں کرتے یہ ڈویژن میں ہے اگر ہم کنورٹ کر بھی لیں یہاں سے نکال بھی پھر بھی ایشو نہیں ہے تو بہرحال میں اسی پیٹرن سے کرتا ہوں پہلے ہم نے وہی کرنا ہے کنورٹ انٹو میٹرکس کنورٹ انٹو میٹرکس فارم بریکٹ میں لکھتے ہیں جی یہاں پہ 3/2 یہاں پہ 1 یہاں پہ -2 n1 بریکٹ کے اندر یہاں پہ لکھیں گے xy ایکول ہے 3/4 n2 اس کا نام ہے لیٹ سپوز پہلے کو a کا نام 3/2 1 1 -2 ایکس y b ہے ہمارے پاس کیا ہے 3/4 n2 فارمولا بیٹا وہ یہ x equal ہے a inverse b لاسٹ لیکچر کے اندر میں بتایا کہ یہ کیسے کیلکولیٹ ہوتا ہے یہاں تک بات اب یہاں پر x کی ویلیو سے پہلے ہم a inverse لے لیتے ہیں adjoint of a determinant a determinant پہلے لیں گے straight line a کی ویلیو ہے 3/2 1 - 2 n1 تو یہاں پر آنسر آئے گا اے ڈیٹرمیننٹ ایکول ہے جی اوکے کیا جی 3/2 × 1 اور 1 × 1 یہاں پہ کتنا -2 کلیئر ہو گیا یہاں پہ 2 سے ریز ہو گیا -3 - 1 تو آنسر کیا ہے -4 سے کیا ہو گیا ڈیٹرمیننٹ کلیئر جی بیٹا یہاں تک ہمارے پاس کیا ہو گیا ڈیٹرمیننٹ کا آنسر کیا ہے -4 آ گیا اب اجوائنٹ لیں گے ہم اجوائنٹ آف اے یہاں پر -2 ہے اوپر اور 3/2 نیچے یہاں پہ پلس ہے تو -2 یہاں پہ بھی مائنس یہ ہے کیا آگے جوائنٹ ہو گیا فارمولا کیا تھا ایکس ایکول ہے اے انورس بی ایکس کی ویلیو ایکس وائی اور اس کا فارمولا اگر شو کر دوں جوائنٹ آف اے ڈیٹرمیننٹ اینڈ بی کراس کر لیں ایکس اینڈ وائی یہاں پہ -2 - 1 - 1 3/2 ایکس کی ویلیو کتنی ہے اس کی کتنی ویلیو بی کی 3
बाय फोर एन टू, और यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी हमारे पास माइनस फोर। क्लियर डियर? एक्स बाय वाई, एक्स वाई मल्टीप्लाई कहते हैं जी इतना थ्री बाय फोर प्लस माइनस फाइव मल्टीप्लाई बाय टू, और ये बेटा फोर माइनस का, माइनस वन मल्टीप्लाई थ्री बाय फोर प्लस थ्री बाय टू मल्टीप्लाई बाय टू। सिंप्लीफाई रेस कर लें आप या मल्टीप्लाई कर लें जैसे भी, ये टू वन ज़ार टू टू ज़ार, तो कितना आया मा एक्स वाई माइनस थ्री बाय टू, ये जगह प्लस माइनस माइनस टू, और नीचे क्या आ जाएगा माइनस फोर। ठीक है जी, ये जगह माइनस थ्री बाय फोर और ये रेज हो गया तो प्लस थ्री हो जाएगा। उम्मीद है यहाँ तक अंडरस्टैंड। ओके आगे एक्स बाय वाई, एक्स एंड वाई इसके एलसीएम ले लेंगे, ये हो जाएगा यहाँ कुछ ना तो वन होता है, यहाँ कुछ ना तो वन होता है। एलसीएम लेंगे पहले का, अगर इसको मैं यूँ लिख दूँ वन इक्वल टू वन बाई फोर, इशू नहीं है। यहाँ पे टू एलसीएम माइनस थ्री एंड फोर, यहाँ पे फोर एलसीएम माइनस थ्री प्लस एट, एक्स वाई वन बाई फोर, और यहाँ पे आएगा सेवन बाई फोर टू, और यहाँ पर आएगा फाइव एंड फोर। क्लियर जी? एक्स बाय वाई माइनस प्लस सेवन एंड एट माइनस फाइव एंड सिक्सटीन, ये हमारे पास क्या आ गया एक्स एंड वाई का वैल्यू कैलकुलेट होगी। अब चलते हैं जी लास्ट लेक्चर, इस पूरे चैप्टर्स के अंदर हमने ऐसे क्वेश्चन डिस्कस नहीं किए जो मैंने अब करना है। हम आज डिस्कस करेंगे क्रैमर रूल, मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, इसमें सभी क्वेश्चन आ जाता है पेपर के अंदर, जो अभी किया और जो अब करने लगा हूँ दोनों में से क्वेश्चन आ जाता है। ले जिसको रेस करते हैं जी, अब क्वेश्चन नंबर जो है 31 है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से भी एक आधा क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। ले जी डियर स्टूडेंट्स, ये आज हमारी बुक मुकम्मल हो गई है, स्टैट मुकम्मल हो चुकी थी, अब मैथ भी अल्हम्दुलिल्लाह अपनी कंप्लीशन की तरफ है, फिर दूसरे सब्जेक्ट की तरफ इंशाल्लाह मूव करेंगे जी। जी यहाँ पे क्वेश्चन ले देते हैं जी, यहाँ पे क्वेश्चन बनता है हमारे पास, क्वेश्चंस बनते हैं हमारे पास 10.31, कोई क्वेश्चन उठा लेते हैं उसको कर लेते हैं। हमने कन्वर्ट करना है जी किसमें, क्रैमर रूल, क्रैमर रूल्स के अंदर हमने डिस्कस करना है जी। क्वेश्चन है कुछ हमारे पास यूं, इसके भी काफ़ी पार्ट्स हैं, इसमें से कोई एक आधा हम भी कर लेते हैं जी, ए से लेकर एच तक है, एच तक है, तो मैं एच वाला कर लेता हूँ, फाइव एक्स टू वाई, फाइव एक्स प्लस टू वाई, थ्री एक्स टू वाई, फोर एंड ट्वेल्व। ले जी बेटा ये इसको उसी तरह से करना है क्रैमर आपने, कि इसके अंदर हमारे पास जो आएगा वो कन्वर्ट इन मैट्रिक्स फॉर्म में है, तो इस तरह आप लिखेंगे इसको कन्वर्ट इन मैट्रिक्स फॉर्म, तो ये फाइव टू थ्री माइनस टू, और यहाँ पे क्या हो गया एक्स एन वाई, और यहाँ पर क्या होगा फोर एंड ट्वेल्व इक्वल। फिर आप लेट्स सपोज करना है इसको, नाम दे देंगे इसको ए टू माइनस टू, इसको नाम एक्स, और इसको नाम है बी। बस यहाँ तक सेम है, आगे थोड़ा डिफरेंट है। क्या डिफरेंट है? क्रैमर कर रहे हैं, क्रैमर के अंदर आपके पास जो फार्मूला होगा वो होगा एक्स इक्वल है ए डिटर्मिनेंट एक्स इंटू ए डिटर्मिनेंट। क्लियर? और बी का जो एक्स है तो वाई का जो फार्मूला होगा, ठीक है, वाई होगा ए डिटर्मिनेंट वाई इंटू ए डिटर्मिनेंट। क्लियर जी? अब हमने ए डिटर्मिनेंट ए
एक्स डिटर्मिनेंट ए वाई डिटर्मिनेंट कैसे निकालना बेटा? सबसे पहले आप ए डिटर्मिनेंट निकालें इसका, हमें समझ आ जाए कि ये सिंगुलर है या नॉन सिंगुलर है, जीरो आता है या नहीं आता। जीरो आ गया तो नॉन सॉल्यूशन, जीरो आ गया तो सॉल्यूशन सॉल्व होगा। ए की वैल्यू ये हमारे पास है 5 2 और स्ट्रेट लाइन लगाते हैं जी डिटर्मिनेंट में, स्ट्रेट लाइन, और यहाँ पे क्या है 3 and 2। ए डी माइनस बी सी है 5 × -2 2 × 3, तो ए इन्वर्स का फार्मूला लगा 10 माइनस में है n6 -16 आंसर आ गया। क्लियर जी? और फिर आ गया जी आपके पास ए डिटर्मिनेंट, ए एक्स कैसे मालूम करना है इसको हम देख लेते हैं। इक्वल है स्ट्रेट लाइन, आपने फिंगर का यूज़ करना है इसके अंदर। कैसे? यहाँ पर पहली वैल्यू जो आपके पास ए है ये, इस पे आपने फिंगर लेनी है, उसकी जगह पे आपने ये लगा देनी है 4 and 12। देखें इस पे हाथ रख देना है, उस जगह पे ये बी की वैल्यू, और ये वैल्यू ऐसी आ जाएगी 2 - 2। क्लियर? अगर हम इसको देखें ए डिटर्मिनेंट वाई, उसमें क्या करेंगे, ए एक्स हो तो इस पे वाई मालूम करना है डिटर्मिनेंट वाई, इस पे हैंड रख लेंगे, जिस पे हैंड नहीं रखा हो वो आ जाएगा 5 by 3, जिस पे हैंड रखा होगा उस जगह पे क्या आ जाएगा 4 and 12। तो यहाँ पे क्या ले जाएंगे 4 and 12 आ जाएगा। ठीक है, बाकी है वही आपने इसका डिटर्मिनेंट ले लेना है। ए एक्स डिटर्मिनेंट कितना है 4 × -2 और 2 × 12। डिटर्मिनेंट एक्स इक्वल टू -8 - 24। डिटर्मिनेंट ए एक्स इक्वल है माइनस कितना हो जाएगा 30 32 हो जाएगा। ठीक है जी, इस तरह इसको भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं। ए वाई 5 × 12 4 × 3, ए वाई इक्वल है 60 - 12। ठीक है जी, ओके जी, 60 में से ये निकालें जी, कितना आ जाएगा हमारे पास 8, 5 में से क्या था 4 48, हमारे पास कितना आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है जी, अब आपने ये फार्मूले में पुट करना जी, x इक्वल टू डिटर्मिनेंट ए एक्स एंड डिटर्मिनेंट ए, ए एक्स के पास वैल्यू हमारा 32 और यहाँ पर कितनी वैल्यू है डिटर्मिनेंट की वो है -16। एक्स इक्वल टू 2। ठीक है जी, ओके यहाँ तक। अब नेक्स्ट है जी, y इक्वल है डिटर्मिनेंट y इनटू डिटर्मिनेंट a, ये का 48 × -16, कैलकुलेट कर लेते हैं जी 18 3, ये हो गया इसका आंसर -3 आंसर आ जाएगा। उम्मीद है बेटा यहाँ तक आपको लेक्चर को अंडरस्टैंड हुआ होगा, और इस तरह मज़ीद लेक्चर के लिए देखते रहिएगा मेरे यूट्यूब चैनल। कोई प्रॉब्लम डिस्कस कीजिएगा, तो हम सबका हामी नासिर, अल्लाह हाफिज़।